और यही कारण है कि आपको कभी भी छींक को रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि जब आप बहुत जोर से छींकते हैं तो आपका रिब फ्रैक्चर तक हो सकता है। अगर छींक को जबरदस्ती रोकते हैं तो इससे आपके सिर या गर्दन की ब्लड वेसल तक फट सकती है। हाँ, सही सुना। छींक का प्रेशर रोकने से ईयर ड्रम फट सकता है, गले में इरिटेशन हो सकता है और रेयर केस में ब्रेन या आइज की ब्लड वेसल भी रप्चर हो सकती है। इसीलिए अगली बार छींक आए उसे रोकने की कोशिश मत करना।